अस्सलाम वालेकुम, मैं मंसूर मुसलाटो से। ये है सुजुकी स्विफ्ट, ये मिसिंग कर रही है। चेक करते हैं क्यों कर रही है। इससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। चारों स्पार्क प्लग बाहर आ गए हैं। ये ठीक है। ये 2 नंबर जो है ना, 2 नंबर प्लग ये शॉर्ट है। चेक 3 भी ठीक है, 4 भी ठीक है। चेक करते हैं कि इसकी मिशन कोयल ठीक है या वो भी ख़राब है। अग्निशन कोयल माशाल्लाह ठीक है। इसकी जो मिसिंग आ रही है वो उसका प्लग शॉर्ट। चेंज करते हैं और चेक करते हैं। कौन बात करना है? ये माशाल्लाह जी प्लग स्पार्क प्लग फिट हो गए हैं। अब चेक करते हैं मिसिंग करती है या नहीं करती। अब गाड़ी करते हैं स्टार्ट जी, चेक करते हैं। ये माशाल्लाह ठीक हो गई है। सिर्फ स्पार्क प्लग का मसला था। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। अपनी नमाज 5 टाइम पढ़ें। अल्लाह हाफ़िज़।